ਇਹ ਜੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਨਹਿਰੀ ਨਿਜ਼ਾਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਏਸ਼ੀਆ ਦਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਨਹਿਰੀ ਨਿਜ਼ਾਮ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਨਾਲ ਬਣ ਕੇ ਸਰਾਬ ਕਰੀ ਨਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਵਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਰਸੋਂ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਸਰਸੋਂ ਸਾਡੇ ਉਸਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਚੂਰਾਂ ਦੇ ਸਹਿੰਦੇ ਪਏ ਹਨ ਕਿ ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ ਕਿੱਲੇ ਤੇ ਬਾਗ ਲਗੋਏ ਤੇ ਇਸਦਾ ਬੋਲੀ ਵੀ ਇਜ਼ੀ ਹੋ ਗਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬਾਗ ਇਹ ਫਰੋਖਤੀ ਹੈ ਖਲੇ ਤੇ ਕੁਝ तकरीबन सारा बाग ये माल्टे लगा हुआ है। इसका मतलब कि सारे जितने ही ये पौधे सारे पौधे ये सब फलों के नाल लगे खले थाने पूरा व्यू दिखाते पे अपने नाजरीन जितने ही पंजाब है ना यार पंजाब सारी खूबसूरती बल्कि पूरा पाकिस्तान खूबसूरत है क्योंकि यहाँ ज़िला जितना ही है सारा मियाँ ज़िला डिवीजन ज़िला जो है ये डिवीजन बहुत अच्छा है बहुत डिवीजन है इतने तक दोनों को मशहूर है तो थाने एक करोड़ के भी दिखाने हैं कि ये कितना मज़ेदार है। ये वे दिखाने में ये कितना इसमें खौफ है। माल्टा सारा खो के तो जी चेक करने पेंगे कितना मज़ेदार है कितना मज़ेदार है ये खा के सबको चेक करेंगे। तो समझ यकीन न करे सो कि कितना मज़ेदार सही ये तकरीबन माल्टा मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुके हैं। साई सकते हैं कितना प्यारा है ये पूरे पाकिस्तान दे विच सप्लाई कीता वैंदा है बल्कि पूरी दुनिया दे विच सप्लाई होंदा है ते ये तकरीबन पूरे किले दे बाग देख सकते हो सारा बाग सारा बाग पंचायत बेचारे को कुछ सारा ये देख के नीलामी वगैरह नहीं चाचा कितने किले ते लगो है भाई ते किले च लगो है आंदा 100 पौधा ही। अच्छा जी ते 64 नहीं होंदा। अच्छा ते तकरीबन ये कोई बोली की लगदी है व्यापारी आके ले दें व्यापारी ले दें। अच्छा जी तो ठेकेदार गिनते पंजाब विच बहुत ज़्यादा फसल काश्त की वेंदी ते ये जेहड़ी है ये सारे खेल वास्ते इस्तेमाल थी वेंदी इसमें और मसाज वास्ते भी इस्तेमाल थी और बहुत सारे टिकट वास्ते भी इस्तेमाल थी वेंदी। तकरीबन किले ते सरसों लगी हुई है निकाह वसीत तो देख सकते हो कि सरसों में ये तकरीबन अगले महीने तैयार थी वैसी है सारा फल चाय खली है तो देख सकते हो तकरीबन सारा बीज चाय हुए ये इस एक मशीन है सटा वेंदा उस तो बाद इसका बीज कटना वेंदा जेडी सारी ज़बान है थ्रेशर आते इसका बीज कट के बाद इस और मशीन लगा वेंदा जेडी ज़बान बांटे दी चक्की होंदी उसदे नाल एक मशीन उसी सट के तेल कटना वेंदा ते इसदी खल भी बनदी है जेले ये बात है तेल सिर ते वास्ते इस्तेमाल करने हैं तकरीबन 7.5
ठीक है। किधर से आ रही है? किधर से आ रहे हो? जबान नहीं आती हमारी? हमारी जबान नहीं आती? हाँ नहीं आती। अच्छा किदू आंदा पिया? किदू आंदा पे? हाँ हाँ माल च रांदे किथे पे हो? रांदा किथे पिया? वाटे ते नहर दे नाल? अच्छा अच्छा। ये हुण कितनी बकरी हैं तकरीबन? 300 ते ये अपनियां कि होर दियां च रहिंदे हो? अपनियां? अच्छा अच्छा ते हुण ये किस टाइम घर वाल वेंदे हो? किस टाइम घर वेंदे हो? पेशी शेशी